काजा पहुंचकर हम सबकी हालत खराब थी, लेकिन फिर भी हम निकल पड़ते हैं इस सुंदर सी जगह को घूमने। फिर बाजार घूमते हैं, फिर वहाँ के लोकल मंदिर। इन सुंदर से पहाड़ों को देखकर आगे बढ़ते ही हैं कि इतने हमारे साथ ये हो जाता है। फिर खराब गाड़ी, ना आगे जा पा रहे हैं ना पीछे जा पा रहे हैं, कहीं नहीं जा रहा, गाड़ी फिर खराब हो गई है। हमें आज जाना है कि मोनेस्ट्री, जिसे आप लोगों ने कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखा ही होगा, और नहीं देखा तो चलो मैं दिखाता हूँ। खुदाया तो गवाही